क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज। हाथों को ग्रिप करें, सर के पीछे लेके जाएं, माथे से पीछे से ढकेलें हाथों को, दोनों कहिए पीछे की तरफ खींच के रखें, माथा पीछे। श्वास छोड़ते हुए दोनों कोहनियों को टच। श्वास लेते हुए दोनों एल्बो पीछे की तरफ खींचे, माथा को पीछे, हाथ से प्रेस देना है शीर को। श्वास छोड़ते हुए सामने। सामने हाथ,